नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनोज कुमार गुप्ता। आप देख रहे हैं मुझे और आज का टॉपिक जो होने वाला है थंबनेल देख के आप समझ ही गए होंगे। ये है चाकू यानी कटर और ये है प्रोडक्ट। आज का प्रोडक्ट है एंटी स्नोरिंग डिवाइस। एंटी स्नोरिंग डिवाइस यानी कि आप खर्राटे अगर लेते हैं तो खर्राटे को बंद करने का कुछ यंत्र टाइप से है यंत्र। तो वही यंत्र मैंने मंगाया था। आपने पिछली वीडियो में देख लिया होगा कि मैंने बताया था किस तरीके से आप ऑर्डर को बुक कर सकते हैं। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक डाल दूंगा, या फिर आप देख सकते हैं कार्ड पे नंबर आ जाए, आई बटन को क्लिक करके भी देख सकते हैं आप उसे, या फिर ऑर्डर कैसे देना है उसके लिए मैं लिंक प्रोवाइड कर दूंगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। किस तरीके से देना है वो आप वीडियो में देख के पता कर सकते हैं। और प्लस जरूर खरीदें इस प्रोडक्ट को अगर आपको खर्राटे रोकने हैं। मैंने अभी तक यूज नहीं किया, सिर्फ निकाल के अनबॉक्सिंग दिखाऊंगा। इसका अगला वीडियो आएगा आपके पास जो कि मुझे कैसा लगा और कैसा उसमें इफेक्ट हुआ, खर्राटे बंद हुए या नहीं हुए। हम तो सो जाते हैं, हमें क्या पता खर्राटे बंद हुए नहीं हुए, लेकिन जो पड़ोस में सोता है हमारे साथ जो सोता है उसे पता होता है कि सोना क्या होता है। क्योंकि सो नहीं पाता, आवाज़ बहुत तेज आती है, कहते हैं कि भाई जनरेटर चला दिया, ऐसा लग रहा खर्राटे में। और उसी पड़ोसी भी समझते हैं कि खुर खुर आवाज़ आ रही है। तो उसको रोकने के लिए है एंटी स्नोरिंग डिवाइस। मैंने क्लब फैक्ट्री से खरीदा, आप भी खरीद सकते हैं। मेरे दिए हुए डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके अगर आप उसको एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो आपको 100 रुपये मिलेंगे और इसकी कॉस्ट है 189, सिर्फ 189 रुपीज़ की कॉस्ट है। आप लिंक से क्लिक करके खरीदेंगे तो आपको 100 रुपये आपको बोनस मिल जाएंगे, तो आपको 89 रुपीज़ पे करने पड़ेंगे लमसम कुछ। और इसे खरीदिए, खरीद के अपना इस्तेमाल कीजिए, मैं भी बताऊंगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मेरी रिव्यू देखना चाहते हैं इसमें फ़ायदा हुआ या नहीं हुआ तो थोड़े दिन वेट कर लीजिए, मैं नया वीडियो बना के डाल दूंगा इसमें, ब्लॉग बना के, और आपको पता चल जाएगा कि ये हुआ नहीं हुआ। अब चलो इसे काटते हैं और काट के दिखाते हैं। तो चलो, तो दोस्तों ये है प्रोडक्ट, इसको अब काटने जा रहे हैं। ये है हमारा कटर औजार जिससे हम इसे काटेंगे। और आप देख सकते हैं कि कितना बिल आया है। ये है बिल 189 रुपीज़ का, दिख गया होगा आपको, ठीक है। ये बिल आया है, क्लब फैक्ट्री से मंगाया, आप भी खरीद सकते हैं इसे। अगर आप चाहते हैं कि मेरा रिव्यू देख के तब खरीदें तो थोड़ा सा वेट कर लीजिए। इसे काटते हैं थोड़ा यहाँ से। टेप लगा रखी है चारों तरफ से। अच्छी पैकिंग करने लगे, जोरदार और असरदार। ये मुझे फाड़ना पड़ सकता है, चलो इधर से देखते हैं। बिल लगा रखा सीधा सीधा। चलो अभी इसे फाड़ते हैं और फिर बताते हैं। तो कट चुका है पैकेट, आपने देखा। और इसके अंदर एक आया छोटा सा पैकेट 2 in 1, इसके गए हैं 189। ये छोटा सा बॉक्स, काफ़ी प्रोटेक्टिव केस था इसका, बॉक्स सा बना के। अब छोटी सी डिवाइस के गए हैं, क्या ये हमारे खर्राटे रोक पाएगा? तो इसे पढ़िए क्या लिखा इसमें। प्योरीफाई एयर एंड मेक ब्रीथिंग ईजियर, कॉन्टिन्यूस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर, PM 2.5 फिल्टरिंग, यानी PM 2.5 से भी आपका बचाव होता है। फिल्टर इसमें लगे हुए हैं और इस तरह से चैन की नींद सो पाएंगे आप। अच्छे से चैन की नींद सोना है तो इस प्रोडक्ट को खरीद लीजिए। तो इस पे MRP वगैरह कुछ नहीं लिखी है, ठीक है। अब इसे खोलते हैं, क्या चीज़ है इसके अंदर देखिए। ओहो, फिसल रही हो। तो इसे अब निकालते हैं। मेरे नाखून, ये चीज़ आ गई ना सामने, ये चीज़ है। देख सकते हैं किस तरह की पैकिंग दी है। अब इसे नाक में लगाना है। अब है तो अलग चीज़ नाक में, ये देखो यूज़र मैनुअल दे रखी किस तरह से यूज़ करना है। और प्रोडक्ट लिंक आपका इसको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। इस तरीके से चैन की नींद ले पाएंगे आप। नेजल कैविटी ये रखा है, ये सारे यूज़ करने के तरीके हैं, आप देख लीजिए। तो अब मैं बताता हूँ ये प्रोडक्ट किस तरीके से निकल के आया सामने आपके। ये है जो नाक में लगाना होगा।
कैसा लगेगा। रबड़ तो सॉफ्ट है, जा सकता है नाक में। देखूं लगा के? तो चलो अगला सीन आप देखते हैं नाक में लगाने वाला। तो दोस्तों मैंने उसे निकाल लिया है और निकाल के ये इस तरह से निकला है। अब मैं इसे नाक में लगाऊंगा, थोड़ा सा तो अजीब सा लगेगा। कुछ दिन मैंने अभी थोड़ी देर लगा के देखा है, लेकिन एयर ले पा रहे हैं आप और लगा पा रहे हैं, महसूस कर पा रहे हैं। कुछ है कि ज़्यादा जोर नहीं लगाना पड़ा सांस लेने के लिए। इस तरह से अंदर प्लग करो, लगा लिया, तो मैं सांस ले पा रहा हूँ आराम से। अब मैं सोऊंगा, सो के देखूंगा भाई किस तरह से आराम मिलता है नहीं मिलता। अब वो तो मुझे पता चलेगा बाद में, अगले दिन पता चलेगा, जो मेरी वाइफ बताएगी कि खर्राटे रुके या नहीं रुके। तो ये चीज़ है। नाक के बाल साफ कर रखे ना, सही जगह बन जाए आराम से और फिर लगा पाएँ। तो है, सांस ले पा रहे हैं, फिल्टर एयर आ रही है, कुछ अलग सा लग रहा है। देखो इस तरीके से है हिसाब किताब। अंदर पेच भी लग रहे हैं। हाँ इसी तरह से ऐसा मुड़ रहा ना, ऐसा। अच्छा लग रहा है, हो जाएगा काम। देखते हैं कि खर्राटे रुकते नहीं रुकते। तो बने रहिए अगले वीडियो के लिए, कमेंट में पूछते रहिए कि आराम मिला नहीं मिला, मैं बताता रहूँगा। अगर आपको लेना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से खरीद सकते हैं। अगर आप मेरे थ्रू एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे और ख़रीदेंगे तो आपको डिस्काउंट जरूर मिलेगा, आपको 100 रुपये भी मिलेंगे। ठीक है, तो आप खरीदिए और बताइए कैसा लगा। तो मैं वीडियो को बंद करता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।